मराठवाड्यातील पहिल्या बी आय फन पार्कचा शुक्रवारी वसपतला शुभारंभ झाला सर्व प्रकारचे क्रीडा गेम मनोरंजन रेस्टॉरंट गार्डन आदी सर्व सोयी सुविधा एकाच छताखाली उपलब्ध आहेत मराठवाड्यातील पहिल्या बी आय फन पार्कचा भव्य शुभारंभ वसमतला शुक्रवारी सायंकाळी सात वाजता मान्यवरांच्या हस्ते संपन्न झाला आहे बी आय बिल्डर्स आणि डेव्हलपर्सद्वारे परभणी रोड वसमत इथं जवळपास सतरा एकर परिसरात उभारण्यात आलेल्या तिरुपतीनगर इथं हा भव्य पार्क उभारण्यात आला असून यामध्ये लहान मुलं युवा तरुणसह ज्येष्ठ नागरिकांच्या आवडीचे इंडोर आणि आउटडोर गेम क्रिकेट आणि फुटबॉल टर्फ स्विमिंग पूल आर्केड गेम बेबी पूल कॅफे आणि रेस्टॉरंट बर्थडे सेलिब्रेशन किडी राईट रेन डान्स भव्य गार्डन उपलब्ध आहेत बी आय बिल्डर्स अँड डेव्हलपर्स व्यवस्थापक शेख जलील शेख इस्माईल यांच्या मार्गदर्शनाखाली प्रकार या या सर्व प्रकारचे क्रीडा गेम मनोरंजन रेस्टॉरंटची उत्तम व्यवस्था या पार्कमध्ये करण्यात आली आहे या उद्घाटन शुभारंभप्रसंगी प्रसंगी उपस्थित हिंगोलीचे नगराध्यक्ष हाजी शेख इस्माईल माननीय उपनगराध्यक्ष हिंगोली शेख निहाल भैया बी आय बिल्डर्स अँड डेव्हलपर्स शेख जलील आदी सर्व यावेळी उपस्थित होते शहर मे पहिली बार बी आय पन पार्क वन जोन का ओपनिंग यहाँ पर किया गया है मैं इसकी विशेषता आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस वन पार्क में गेम जोन है आक्रेट गेम जो होते हैं इंडोर गेम्स बच्चों के लिए सभी तरह के नए गेम्स यहाँ पर उपलब्ध है उसी तरह से स्विमिंग पूल है बच्चों के लिए छोटा बेबीज़ के लिए बेबी स्विमिंग पूल है और रेन डांस बच छोटे बच्चों के लिए उपलब्ध है उसी तरह से जो लोग आउटडोर गेम्स खेलना चाहते हैं लेकिन ग्राउंड उपलब्ध नहीं होता है उनके लिए टर्फ है जिसमें फुटबॉल क्रिकेट जैसे गेम खेले जा सकते हैं उसी के साथ साथ मनोरंजन के लिए रिफ्रेशमेंट के लिए एक अच्छा सा रेस्टोरेंट यहाँ पर बनाया गया है उस रेस्टोरेंट में इंडियन चाइनीज़ और मुगलाई सभी तरह के वेज खाने का नियोजन यहाँ पर किया गया है मैं वसमत शहर की जनता से ये आह्वान करूँगा और वसमत और हिंगोली जिला जिले के लोगों से यह आह्वान करूँगा कि वो आ, आप इस फन पार्क का लाभ उठाएं भविष्य में ये फन पार्क और भी ज़्यादा डेवलप होकर हमारे परभनी नांदेड़ हिंगोली तीनों ही जिले की सेवा करेंगा ऐसे में अपेक्षा व्यक्त करता हूँ और इस फन पार्क के प्रोपराइटर राइटर हाजी अब्दुल जलील इनका अभिनंदन करता हूँ इनको इनको आगे के कार्यकाल के लिए आगे के कामकाज के लिए शुभकामनाएं देता हूँ धन्यवाद प्रतिनिधि नंदू परदेशी वसमत जिला हिंगोली एन न्यूज़ मराठी